अबे चिंटू के पापा तू बाहर आजा फटाफट से। अब तुम मेरा कुछ नहीं उखाड़ सकती मेरी पत्नी। अगर तू अब मुझे मारेगी तो मैं तेरा ये लिपस्टिक काट दूंगा, समझी क्या? फिर तू लिपस्टिक नहीं लगा पाएगी बिल्कुल भी। चल हट बे, मेरे को एक लिपस्टिक से कुछ फर्क नहीं पड़ता, घर पे तो हजारों लिपस्टिक पड़ी है। अच्छा ऐसी बात है क्या? अगर मैं इन सबको काट दूं तो? अबे ये क्या, मेरा पति पता चालो निकला। मानने की गलती मत करने का बिल्कुल भी, मैं तुम्हारे सब लिपस्टिक काट दूंगा, पूरा तोड़ फोड़ कर दूंगा, बूम भाम भीम। अगर ये लिपस्टिक चाहिए तो इसको हटा फटाफट से डंडे को। चल फटाफट से पीछे की तरफ निकल। और चालाकी तो बिल्कुल भी नहीं। चल मेरे पति, मैंने हार मान ली तेरे से। इसके आगे देखने से पहले वीडियो को लाइक करे, अगला पार्ट बिल्कुल भी नहीं आएगा।